लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे बच्चों की। बच्चों को कफ सिरप किस उम्र में देना शुरू करना चाहिए? तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बड़ों के मुकाबले छोटे बच्चों की इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर होती है, इसलिए बच्चे जल्दी बीमार हो जाते हैं। छोटे बच्चों में इम्यूनिटी कम होने से उन्हें खांसी की समस्या भी हो जाती है। इसके अलावा मौसम में बदलाव आने या प्रदूषण ज़्यादा होने से भी बच्चों को खांसी हो सकती है। कई लोग छोटे बच्चों को खांसी होने पर कफ सिरप देते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि छोटे बच्चों को कफ सिरप किस उम्र में देना चाहिए? साथ ही क्या कम उम्र में कफ सिरप देने से बच्चे को नुकसान हो सकता है? पहले जानें, क्या बच्चों को खांसी में कफ सिरप देना सही है? बच्चों को खांसी में कफ सिरप देना सही है, क्योंकि इससे बच्चे की छाती और गले में जमा कफ निकल जाता है। इसके साथ ही कफ सिरप पीने से बच्चों को जल्दी आराम भी मिल जाता है। इसलिए बच्चों को खांसी में कफ सिरप देने की मैं सलाह देता हूं। बच्चे को कफ सिरप कब देना चाहिए? 1 साल से अधिक उम्र के बच्चे को कफ सिरप दिया जा सकता है, लेकिन आपको ध्यान देना चाहिए कि किस वजह से बच्चे को कफ सिरप दिया जा रहा है। जैसे कि बच्चे को खांसी एलर्जी की वजह से हुई है या इन्फेक्शन की वजह से हुई है। इसके साथ ही क्या बच्चे को खांसी किसी चीज़ से इन्फेक्शन की वजह से हुआ है या गले की इन्फेक्शन की वजह से। इन बातों का ध्यान रखकर ही आपको बच्चों को कफ सिरप देना शुरू करना चाहिए। लेकिन कोई भी कफ सिरप आप पिला रहे हैं तो अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें, उससे कंफर्म करें कि हमें कौन सा कफ सिरप बच्चे को देना चाहिए, उसके बाद ही दें। किसी की सुनी हुई बातों में कोई भी कफ सिरप ना दें, इससे आपके बच्चे को नुकसान भी हो सकता है। बच्चे को कफ सिरप देते हुए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? अगर आप बच्चे को कफ सिरप देते हैं तो ध्यान रखें कि उस सिरप में केवल एक ही कंपोनेंट इस्तेमाल किया गया हो, क्योंकि मल्टी कंपोनेंट वाले सिरप बच्चे की सेहत के लिए भी नुकसानदायक हो सकते हैं। साथ ही आप बच्चे के लिए कफ सिरप डॉक्टर की सलाह पर ही दें। कफ सिरप की ओवरडोज होने पर बच्चों को होने वाले नुकसान। कफ सिरप की ओवरडोज होने पर कम उम्र से ही बच्चों को कफ सिरप देने से उनकी सेहत को काफ़ी नुकसान हो सकता है। इसके कारण बच्चों को ज़्यादा नींद आने की परेशानी हो सकती है। साथ ही ये पेट दर्द, ज़्यादा पसीना आना, ब्लड प्रेशर और हार्ट बीट में उतार चढ़ाव आने का कारण भी बन सकता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।